सुर की ये आवाज़ धीरे धीरे तेज़ और बुलंद हो जाएगी कि सुनने वालों के कानों के पर्दों से खून और पीप निकलना शुरू हो जाएगी। हर जानदार, हर जिन, हर जानवर, परिंदा, इंसान, रूह, हर चीज़ मर जाएगी। इसके 40 साल बाद हज़रत इसराफिल अलैहिस्सलाम दोबारा सुर फूकेंगे। ये वो वक्त होगा जब मुर्दे जी उठेंगे और अमाल का वज़न किया जाएगा और फैसला होगा। इसका मतलब है कि शैतान 40 साल तक दोनों सुरों के दरमियान मुर्दा रहेगा।